लालच का शौकसाना कहें या लापरवाही, देखिए और खुद ही फैसला कीजिए। फुटेज में देखा जा सकता है कि एक तेज रफ्तार रिक्शा लाहौर की मशहूर शाहरा केनार रोड पर अपनी मंजिल की जानिब गामजन था। सबके पास से दूसरी गाड़ियां भी गुजर रही थी कि अचानक वो हुआ जिसका किसी ने सोचा भी न होगा। अचानक रिक्शे का एक टायर खुला और सड़क के एक किनारे पर उलट गया। लोग मुसाफिरों को बचाने के लिए दौड़े और अल्लाह का शुक्र है कि 8 मुसाफिर मामूली जख्मी हुए। ताहम थोड़ी सी लापरवाही बड़े हादसे का सबब बन सकती है।